मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के बाजू में बेल आइकन है उसको भी प्लीज़ प्रेस करें ताकि सारी नोटिफिकेशंस मेरे वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाए। हेलो एंड वेलकम टू आमी क्रेजी तड़का। मेरा नाम है अमृता और आज मैं बनाने जा रही हूँ मूंग दाल का हलवा, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत हेल्दी भी होता है और बहुत जल्दी बन भी जाता है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। मुझे कमेंट्स में लिख के बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी डिश पसंद आए, रेसिपी पसंद आए, तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और सब्सक्राइब के बाजू में आप देख सकते हैं कि बेल आइकन है, उसको भी प्लीज़ प्रेस करें ताकि सारी अपडेट्स आपको मेरी रेसिपी की सबसे पहले मिल जाए। चलिए ये बनाते हैं मूंग दाल का हलवा। मूंग का हलवा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है 100 ग्राम मूंग की दाल। इसे मैंने 5 घंटे भिगो के रखा था और इसका भी पानी निकाल लिया है मैंने। 80 ग्राम शुद्ध घी भी लिया है मैंने यहाँ पे। आधा ग्लास दूध, चीनी 100 ग्राम, इलायची पाउडर 1/4 चम्मच और यहाँ पे कुछ कटे हुए काजू, इसे मैंने बारीक टुकड़ों में काट लिया है। यहाँ पे मैंने ग्राइंडिंग जार ले लिया है, उसमें मूंग की दाल डाल देंगे और इसे हमें ग्राइंड कर लेना है और इसे पेस्ट नहीं बनाना है और इसे दरदरा आपको पीसना है। और इसमें आपको थोड़ा भी पानी नहीं मिक्स करना है, ऐसे ही आपको इसे पीस लेना है। देखिए बीच बीच में आपको इस तरह से चेक करना है कि आपकी मूंग की दाल ठीक तरह से पिसी है या नहीं। अभी ये ठीक से ग्राइंड नहीं हुई है अभी तक, तो इसे हम और एक बार ग्राइंड कर लेंगे। देखिए मैं अभी फिर से चेक कर रही हूँ, तो इसे और एक बार हम पीस लेंगे। ध्यान रहे इसे आप बीच बीच में देखते रहे, वरना ये स्मूथ पेस्ट बन जाएगा आपका। तो अभी मैं और एक बार इसे ग्राइंड कर लूँगी। देखिए आप देख सकते हैं मैंने इस तरह से इसे दरदरा पीस लिया है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। देखिए मैंने यहाँ पे एक नॉनस्टिक पैन ले लिया है, उसको लो फ्लेम पे इसको गर्म करने के लिए रख दिया है। अब इसमें घी डाल देंगे और यहाँ पे मैंने प्योर घी का यूज़ किया है। अब घी गर्म हो चुका है, अब इसमें डालेंगे पिसी हुई मूंग दाल और इसे जल्दी से डाल के इसे चला लेंगे, वरना ये नीचे से नीचे तले पे लग सकती है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे घी के साथ। और ध्यान रहे मूंग दाल डालते वक्त आपका फ्लेम जो गैस का है वो लो पे रखें, नहीं तो ये चिपक सकती है। और इसे लो से मीडियम फ्लेम पे आपको अच्छे से घी के साथ भून लेना है। देखिए इस तरह से मैंने मूंग की दाल को अच्छे से घी में मिक्स कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब इसे हमें 12 से 15 मिनट तक इसे ऐसे ही चलाते हुए भूनना है। इसे आपको लगातार चलाते रहना है ताकि ये जले नहीं, इस तरह से। और लगातार चलाते हुए इसे भून लेना है अच्छे से। और आप देख सकते हैं कि सारा घी मूंग दाल में अच्छे से एब्जॉर्ब हो चुका है। अब इसके कलर चेंज होने तक आपको इसे 12 से 15 मिनट तक अच्छे से भूनना है। ध्यान रहे आपको ये फ्लेम को हमें लो मीडियम पे ही रखना है जब तक आप इसे भून रहे हैं अच्छे से। फास्ट ना करें, फ्लेम को हाई ना करें, नहीं तो ये जल जाएगा। देखिए आप देख सकते हैं 15 मिनट हो चुके हैं और 15 मिनट बाद इसका कलर भी चेंज होने लगा है और ये एकदम दानेदार हो गया है और इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अब हम इसमें चीनी डालेंगे। चीनी आपके स्वाद के अनुसार आप डाल सकते हैं। अगर आप कम मीठा खाते हैं तो कम कर सकते हैं, ज़्यादा मीठा खाते हैं तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं आपके स्वाद के हिसाब से। और इसे हम इसके साथ अच्छे से 5 मिनट तक पका लेंगे ताकि ये अच्छे से घुल जाए। चीनी घुलने के बाद इसमें हम डालेंगे दूध और इसे मिला लेंगे अच्छे से और इसे कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे।
अभी आपको फ्लेम को मीडियम कर देना है और इसे कंटिन्यूसली चलाते रहना है। आपको दूध को पूरी तरह से सुखा लेना है। देखिए, आप देख सकते हैं ये गाढ़ा हो रहा है। इसे लगातार चलाते हुए आपको मीडियम फ्लेम पे ही पकाना है। और दूध को पूरी तरह से सुखा देना है। अब हम इसमें इलायची पाउडर ऐड करेंगे और इसे मिला लेंगे अच्छे से। इस तरह से आपको इसे और भी सुखाना है। ये अभी तक सूखा नहीं है पूरी तरह से। इलायची डालने के बाद इसकी बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है, बहुत ही टेम्पटिंग लग रहा है ये। देखिए, आप देख सकते हैं ये इतना गाढ़ा हो चुका है। अगर आपको चाहिए तो आप इसी में गैस को बंद कर सकते हैं, लेकिन मुझे थोड़ा और गाढ़ा पसंद है, इसीलिए मैं थोड़ा इसे और पकाऊंगी। और इस समय आप चाहे तो इसमें ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मुझे ये मूंग दाल का हलवा ऐसे ही पसंद है, इसलिए मैं इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड नहीं करूँगी, सिर्फ गार्निशिंग के लिए ऐड करूँगी। देखिए, मैं इसे और थोड़ा सुखाऊंगी। देखिए, आप देख सकते हैं एकदम दानेदार हलवा हो गया है और हमारा हलवा बिल्कुल रेडी है। बहुत ही टेस्टी लग रहा है ये। अभी हम इसे गैस बंद कर देंगे और हलवे को सर्व कर देंगे। देखिए, मैंने हलवे को इस तरह से बाउल में सर्व कर दिया है। बहुत ही बढ़िया टेक्सचर आया इसका। अभी मैं इसे कुछ काजू के टुकड़ों से गार्निशिंग करूँगी ताकि दिखने में और भी अच्छा लगे। ये रेसिपी बनाना बहुत ही इजी है, थोड़ा सा टाइम लगता है बनाने में, बट बहुत टेस्टी बनती है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट्स में लिख के बताइए कि आपको ये डिश कैसी लगी। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और सब्सक्राइब के बाजू में आप देख सकते हैं कि बेल का आइकन है, उसको भी प्रेस करें ताकि सारे मेरे जो भी अपडेट्स हैं, जो भी रेसिपीज़ अपकमिंग हैं, वो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन में मिल जाए। और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो फ्रेंड्स। मिलते हैं अगले रेसिपी में, तब तक के लिए हेल्दी खाओ और स्वस्थ रहो।